तो भाई हमारे पास फ्लेक्सिबल वाले मड गार्डर आ चुके हैं। ये जो है डीलक्स का ये वाला मड गार्डर, तो वही चेक कर सकते हैं, पूरा फ्लेक्सिबल हो रखा है। इसकी प्राइस रहने वाली है 250 रुपये विथ फिटिंग, ओनली हमारे फॉलोअर्स के लिए। ये हमारा ये प्लीटने का भी मिल जाए, ये भी बिल्कुल फ्लेक्सिबल है, बिल्कुल जैसे मर्जी बस मोड़ दो। और मिल जाएगा आपको प्लेटिना ईएस का भी है, ये 300 रुपये का रहने वाला है, फ्लेक्सिबल बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं भाई। तो हमारे पास ये शाइनिंग वाले भी पड़े हुए हैं, ये थोड़े हार्ड हैं, इनकी शाइनिंग ज़्यादा रहेगी। बाकी पेज को फॉलो कर लेना।